arrived, just landed in Krabi. Abhi we are looking for our driver and then we'll go to our hotel. हमारा एक्चुअल वेकेशन अब शुरू हो रहा है। भाई माँ कसम, मैं तो 2 दिन जो बीमार रहा हूँ ना, 1 दिन नॉट 2 दिन, बट नाउ आई एम एक्साइटेड। चलो रूम इज़ रेडी, बाय। तो वी आर हियर 3 days। आज है 18, 19, 20 एंड 21 को चेकआउट है फॉर फीफी आइलैंड। फीफी आइलैंड जाएंगे एंड वहाँ पे काफ़ी दिन है and फिर Phuket and we are back to home, so we are here till 1st। तो है काफ़ी चीज़ें हमारे पास करने को है। मोस्टली वेकेशन वॉज ओवर ड्यू फॉर मी एंड अनी बिकॉज हम इतने महीने से इतना एग्जॉस्ट कर लिए है काम के थ्रू एवरीथिंग एंड इट वॉज अ हाई टाइम फॉर मी कि आई नीड अ ब्रेक। तो इसलिए मैं यहाँ पे एकदम चिल विल करूँगी, मस्त मज़े करेंगे, ये वो थोड़ा कंटेंट अच्छा बनाएंगे, थोड़ा ट्रॉपिकल। ओके वी आर बैक एंड मैंने जस्ट पिशावर लिया। दिस आई गॉट फ्रॉम प्लैटिनम मॉल, वो विक्स वाला सेक्शन था, तो आई गॉट दिस headband, so cute। I'm wearing this tube top। Let's prep my skin। Okay, essence I'm using this Pat McGrath Labs का Divine Skin। It is so gorgeous and इसका fragrance is so good। मैं थोड़ा सा लूँगी, not ज़्यादा। मेरे नेल्स भी इतने क्यूट है ना, मैंने टॉपिकल वाले कराया। मैंने नेल्स पोस्ट करे थे, मतलब मैंने फ़ोटो लेके स्नैपचैट पे, इन सबको मालूम पड़ गया कि बीच प्लेस पे जा रही हूँ या वैसे ट्रैवल में मेरा स्किन काफ़ी ड्राई हो जाता है। आई डोंट नो व्हाई, मे बी वेदर चेंज होता है। तो नेक्स्ट अब आई एम यूजिंग दिस कोरेक्स का स्नेल पावर एसेंस, टेकिंग लिटिल बिट। मैं यहाँ पे मेकअप ज़्यादा स्किन बेस्ड ही मुझे रखना है, तो मैं ज़्यादा स्किन केयर पे ज़्यादा फोकस कर रही हूँ, नॉट ऑन मेकअप। यहाँ पे ऑलरेडी ह्यूमिड बहुत है, जैसा मुंबई में है वैसा सेम यहाँ पे भी है। आई वाज लाइक मुझे यहाँ पे इतना मेकअप नहीं करना। तो एंड नेक्स्ट अप आई एम यूजिंग दिस वीनो परफेक्ट सीरम कॉम्प्लेक्शन करेक्टिंग सीरम। इन्होंने मेरा नाम भी एनग्रेव करा है, जस्ट सो क्यूट। मैंने एक इसके पहले जस्ट ख़त्म किया। प्रॉपर मसाज करती, पहले मैं नहीं करती थी इतना ऐसा मसाज टाइप, नाउ आई एम डूइंग इट बहुत ही ज़्यादा। तो बहुत अच्छा लगता है, लाइक ब्यूटीफुल, वो ग्लो भी देता है आफ्टर लाइक अप्लाइंग ऑल दिस प्रोडक्ट्स। ओके नेक्स्ट अप वी हैव इज द आई क्रीम। ये इनका न्यू लॉन्च यहाँ पे हुआ है, यूएस में आ गया था ये, मैंने ट्राई ऑलरेडी कर लिया था, बट आई लव दिस आई क्रीम। Once that is done, just gonna take a tinted SPF. It's from La Roche. Okay, our skincare is done। मैं लिटरली 3 दिन से बाल नहीं धोए हैं, बट मेरे को करने का भी मन नहीं कर रहा बिकॉज अब कल वाटर एक्टिविटी है। सो लाइक आज बाल धो के मतलब नहीं है, तो ऐसे ही सही। ओके लास्ट बट नॉट लीस्ट, मुझे ये रोज़ इंस्टेंट हाइड्रेशन मिस्ट मुझे बहुत पसंद है, तो मैं ये लगाऊंगी।
Look of the day. Let's go. आ चुके हैं बीच पे। ये आउनांग बीच। बहुत ही प्यारा लग रहा है बीच। ये अनी भाई जब भी बोलते हैं ड्रोन आने कुछ ना कुछ होता है भाई। इस बार क्या हुआ ड्रोन के साथ? ये अनी भाई कुछ ना कुछ करते हैं। अनी आने ड्रोन उड़ाया, ड्रोन उड़ाओ। जैसे ही ड्रोन उड़ाया कुत्ते ने सीधा हमला कर दिया। धापा हट कर वो क्या हालत हो गई है। नसीब इस टाइम कुछ हुआ नहीं। कल्प्रिट। फोटो ले ले अपने गर्लफ्रेंड। और हम लोग चल रहे हैं और वो उधर ऐसे भौ करके खा ऐसे चढ़ गया और हम ऐसे कर रहे हैं। इतना फोन में ही था अपने। ऑब्वियसली मैं उड़ा रहा हूँ, मेरा ध्यान कुत्ता पीछे से अटैक करके आया भाई। कुत्ते का जबान मन करके रहेगा, उसको सबक मिल गया कि ड्रोन को नहीं करने है नाटक। भाई का लो पहले, भाई का लो, भाई का इंटरव्यू लो पहले। भाई क्या बोलना चाहिए? क्या हमारे ऐसे ड्रोन के मेरी वजह से तो बढ़िया गिर गया। इतनी नीचे उड़ा रहा है पहले तो, और फिर कुत्ता आएगा नहीं क्या? दिखेगा कैसा नॉर्मल रील। बताओ तो बिल्कुल ये मेरी हाइट पे उड़ रहा था ड्रोन। हाँ इधर मैं लिटरली देख रहा हूँ उसको। ये आया वो गिरा भी दिया उसने। भगाया क्यों नहीं? मैंने किया ऐसे मैंने हू किया बट जब तो हू नहीं झूठ बोल रहा है। ऐसे वो रहेगा। लेकिन वही 1 सेकंड में तो हुआ। भाई मैं देख रहा तो तुमने भी देखा ना। लो फोटो ऐसा लो, ऐसा वाला फोटो लो। शॉट चाहिए इसको। तो ये है आउनांग बीच। आज हम लोग कुछ नहीं टाइम पास कर रहे हैं यहाँ पे। अभी थोड़े बहुत फोटो वोटो लेके तो ये पूरा है ना मार्केट है। तो वहाँ पे चलेंगे। शॉप करेंगे। अच्छी टी शर्ट देखी बहुत अच्छी इसको। इसके पास कपड़े हैं नहीं। हर बार की तरह मैं बिना कपड़ों के आ गया हूँ। चलो थक गई। हम कहाँ जा रहे बॉयज? जहाँ रास्ता ले चले। ओहो कुत्ते को ढूंढने जा रहे वो हरामी कुत्ता। ग्रुप की खानदान को घूमने तेरे को वापस शॉट हो जाएगा। मत कर अब वो गैंग लेके आएगा। कुत्ता और उसका मंकी का गैंग लफड़ा है। मस्त वेदर है यहाँ पे, मस्त। हम पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, मतलब ऐसे ही घूम रहे हैं विदाउट मैप। आज कुछ था नहीं स्केड्यूल में तो विदाउट बाइक रेंट करके ऐसे थोड़ा भटकते हैं। आउनांग बीच हमने देख लिया। कितनी बड़ी है हमारी? 253 मतलब 500 रुपये इंडिया। बट दे हैव 2 ऑप्शंस की या तो आपको अपना ओरिजिनल पासपोर्ट उनके पास रखना पड़ता है या तो यू हैव टू गिव देम फर्स्ट 3,000 बात मतलब 6,000 रुपये उनके पास डिपॉजिट छोड़ना पड़ता है। तो आई गेस पैसे देने से गुड ऑप्शन आते हैं गिविंग योर पासपोर्ट।